तो दोस्तों मेरा नाम है जयदीप। आज आपको बताऊंगा टालगो गेम कैसे आप हैक कर सकते हैं। पहले आपको गेम दिखा देता हूँ मैं। दोस्तों क्लिक कर लेता हूँ। देखिए मेरे पास कितने सारे पैसे हैं। यहाँ क्लिक करिए फिर मैं जाके आप कितने सारे पैसे ले सकते हैं। देखिए मैंने सब कार खरीद रखी है। फिर मैं बैक कर लेता हूँ। फिर आपको जाना है किसी भी घर में। मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक, देखिए यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, डाउनलोड देखिए ऐसे करके आप भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।